हेलो दोस्तों, आजकल जो है सर्दी का मौसम आ गया है और बच्चे से लेकर बड़े तक सभी बीमार हैं, खांसी, जुकाम है और साथ ही साथ बुखार है। तो अगर एक बार ये घर में आ जाए तो फिर सभी को हो जाता है और फिर हम जो है बहुत ही ज़्यादा तेज़ मेडिसिन खाते हैं जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। तो आज मैं आपके लिए एक देसी नुस्खा लेकर आई हूँ जो कि मेरे परदादा जी बनाते थे। तो हमारे घर में देसी दवा के डॉक्टर थे। अगर आपको ने मेरा पहले वीडियो देखा हो तो आपको पता होगा। तो ये नुस्खा इतना ज़्यादा कारगर है कि आप इसको अगर लेना शुरू कर दोगे, इससे आपकी ना केवल खांसी, बुखार बल्कि और भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स ये ख़त्म कर देगा जड़ से। वो मैं आपको आगे बताऊँगी। इसको आप बच्चों को भी दे सकते हैं और आप यकीन करोगे कि आपको इसको लेने के बाद कोई भी आप मेडिसिन नहीं लोगे अगर आपने इसको अच्छी तरह से ले लिया जिस तरह से मैं बता रही हूँ। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही ईज़ी है इसको बनाना और इसके फ़ायदे इतने हैं कि आप भी हैरान हो जाएँगे। तो चलिए जल्दी से आज के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। पर वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, इस दवाई को बनाने के लिए आपको लेना है फ्राई पैन। पहले बनाते थे चूल्हों पे, जो मिट्टी के चूल्हे होते थे, अभी वो नहीं है तो हम इसको ऐसे ही बनाएंगे। तो इसके लिए आपको लेना है गार्लिक। तो गार्लिक आपको कौन सा लेना है, इसका आपको ध्यान रखना है। आपको लेना है गठिया गार्लिक, जो रेड कलर का गार्लिक होता है ना, जो चाइनीज़ गार्लिक होता है, वो आपको बिल्कुल नहीं लेना है। अगर आपने चाइनीज़ गार्लिक लिया तो इस दवाई का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए आपको सिर्फ जो है गठिया गार्लिक, जो देसी गार्लिक होता है ना, लहसुन, आपको वो लेना है। देखिए इस तरह का वो होता है, लाल कलर का होता है। तो इस तरह का आपको लेना है। अगर आप चाहते हैं कि ये आपको असर करे अच्छी तरह से, तो इस तरह से आप इसको लीजिए। तो यहाँ पे जो है मैंने दो गार्लिक, जो मैंने आपको दिखाया था एक पीस, उस तरह के दो गार्लिक को मैंने पील कर लिया है। तो इसको आपको लो फ्लेम पर, बिल्कुल लो फ्लेम तक पकाना है, तब तक जब तक मैं आपको बताती हूँ। पहले मैं आपके इसको गुण बता देती हूँ कि इसके क्या क्या गुण हैं। तो ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है उसमें, और ये आपके खून को पतला करता है अगर आपका खून गाढ़ा है, बीपी को ठीक करता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को ठीक करता है, हार्ट की प्रॉब्लम को ठीक करता है, लीवर को ठीक करता है। अगर म्यूकस के कारण आपके शरीर में मोटापा है तो ये उसको ठीक करता है। आपके शरीर को जो है ठंड से बचाता है, सर्दी जुकाम खांसी से बचाता है। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होते हैं। देसी दवा में, आयुर्वेदिक में इसका बहुत सा यूज़ किया जाता है। इसके और भी बहुत सारे बेनिफिट है जो मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगी। आज के वीडियो में मैं आपके साथ सिर्फ इसको यही शेयर करूंगी कि खांसी, जुकाम, सर्दी से आप किस तरह से इसको बच सकते हैं, ताकि आपको जो है इंग्लिश मेडिसिन खाने की ज़रूरत ना पड़े। ये आपके बच्चों को भी आप इसको दे सकते हैं, बिल्कुल सेफ़ है। मैं इसको अपने बच्चों को भी देती हूँ, कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप इस तरह से इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो आपको बिल्कुल लो फ्लेम को पर इसको पकाना है। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जो इसका कच्चापन है वो निकल जाए, क्योंकि इसकी जो खुशबू होती है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। अगर हम इसको ऐसे बनाएंगे, एक तो ख़राब हो जाएगा, दूसरा क्या है, वो हमसे खाया नहीं जाएगा। तो इस तरह से आपको करना है। देखिए इतना मैंने कर लिया है। मैंने 10 मिनट लगाकर बिल्कुल इसको लो फ्लेम पर किया है। इसके बाद आपको इसको इस तरह से पीस लेना है हाथों से। तो जो हम जिससे हम इलायची पीसते हैं, चाय का मसाला पीसते हैं हाथों से, उस तरह से आपको इसको पीस लेना है। इसको मिक्सी में नहीं चलाना है। अगर इसका ऑयल निकल गया तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो आपको इस तरह से इसको मिक्स करना है। तो मिक्स करने के बाद दोस्तों आपको इसको निकाल लेना है। ये इतना अच्छा दवाई है ना कि आप इसके बाद ना कोई और दवाई आपको खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप जैसे कि सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं, स्टार्टिंग में इसको खाना शुरू कर देते हैं तो आपको कभी कोई बीमारी ही नहीं लग सकती। तो इसमें के बाद इसमें आप जो है हनी ऐड कर लीजिए, उतना ही ऐड कीजिए जितने में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो ये बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता, टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो इसको आप बच्चों से दे सकते हैं, 3 साल से स्टार्ट कर सकते हैं। तो इतना थोड़ा सा आपको देना है, बच्चों को थोड़ा सा चटा देना है तो बच्चे आराम से खा लेते हैं। ये बिल्कुल भी कड़वा नहीं होता है, तो बच्चे खा लेते हैं। तो आप अगर इस तरह से बच्चों को दोगे तो उनको कभी भी सर्दी, जुकाम, खांसी इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो अगर आप इनको लेते हो तो आपको भी सर्दी, खांसी, जुकाम से तो बचेंगे। साथ ही साथ अगर जैसे कि आपके घुटनों में दर्द है, जॉइंट्स प्रॉब्लम है, आपको थकावट रहती है, तो वो भी ठीक होगी। तो आप इसको दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। इतना चम्मच आपको लेना है। तो इस तरह से आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और 15 दिन के बाद मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।